किसी वजह से सिया लिबास पहनने की आदत सफाई के लिए जवाब कुछ नहीं, सिर्फ ये सफाई, क्योंकि इस्लाम ने अर्ज किया कि जहाँ तहारत के ऊपर जोर दिया है वहीं तहारत के साथ साथ सफाई के ऊपर बहुत जोर दिया है, जहाँ इंसान का जिस्म पाक हो, जहाँ इंसान का जिस्म साफ हो, वहीं जिस्म के पाक और साफ होने के साथ साथ इंसान का लिबास पाक, इंसान का लिबास पाक होने के साथ साथ लिबास साफ हो, जो भी लिबास पहने इंसान वो लिबास उसका पाक भी हो और लिबास साफ भी हो। तो पैगंबर लिबास अक्सर सफेद पहनते थे, पैगंबर की मर्तबत जहाँ लिबास सफेद पहनते थे और तहारत को दो सकते थे, वहीं जो जिस्म में इजाफी चीजें होती हैं, कुछ इजाफी बाल होते हैं, इजाफी नाखून होते हैं, इजाफी मैल होता है, इन चीजों को दूर करने का हुक्म देते जो कहते थे, और इसके लिए जुमे के दिन को सबसे अफजल करार दिया गया। पैगंबर अपने सभी सभी कहते हैं ये जो मोछों के इजाफी बाल होते हैं, इनको पैगंबर हर जुमे को आप तराशते थे और अपनी इन सिविलों को बोझों को हल्का करते थे, इनको हल्का करते थे, और साथ ही साथ नाखून नाखून छोटी उंगली से पैगंबर शुरू करते थे और आखिर में छोटी उंगली में खत्म करते थे, और यहाँ तक कि पैगंबर ने कहा कि जुमे रात के लिए अगर तुम नाखून काटो तो एक नाखून जुमे के लिए छोड़ दो, अगर जुमे रात के नाखून काट रहे हो तो एक नाखून तुम जुमे के दिन के छोड़ दो, ताकि जुमे के दिन की जो बरकत है साफ सफाई करने की या नाखून काटने की वो तुमको शामिल हाल कर सके, वो बरकत तुमको मिल सके। अगर जुमे रात के दिन तुमने नाखून काटा, एक नाखून छोड़ दो जुमे के दिन के लिए और उसे जुमे के दिन काट। जुमे के दिन बड़ी फजीलत है, जहाँ जुमे के दिन गुस्ल की बड़ी फजीलत है कि जुमे के दिन इंसान गुस्ल करे, साफ लिबास पहने, खुशबू लगाए, सदका दे, वही साथ ही साथ अपने जिस्म के, अपने चेहरे के, अपने सर के इजाफी बालों को तराशे, अपने नाखूनों को काटे, अपने चेहरे को आईने में देखे। और क्योंकि इस्लाम खुद पैगंबर के लिए, खुद अल्लाह ताला के लिए हदीस के अल्लाह शमील अल्लाह खूबसूरत और जो कुल जमान, और जहाँ अल्लाह खुद खूबसूरत है, खुद शमील है, जमील उसके आसमान में से, उसके नामों में से, उसके सिफत में से, जहाँ अल्लाह खुद जमील है वही जमाल को पसंद करता है, जमाल को पसंद करता है कि उसका बंदा बिल्कुल अपनी भगन बना के घर से ना निकले, उसने कहा फजल रसूल ये
Deus me passa algo. Tiago me passa a ele. Eu estou aqui agora. O irmão vai trabalhar, o pai vai trabalhar, o pai vai trabalhar. Então, vai se barrar de novo. تمہاری عزت کا سبب ہے بلکہ ایسا لباس پہنا یہ تمہارے شان شان ہو اور اس کے بعد امام کا یہاں امام نے قریب بلایا قریب بلانے کے بعد گھر بار بولا گھر بار کرنے کے بعد آپ کو سویرے سے آنا اس کو پہنا ہوا بھائی سے لے کر دیکھا اس کا پیوند لگا اندر جو امام نے لباس پہن رکھا تھا اس لباس سے پیوند لگے ہوئے تھے وہ ایک پرانا لباس تھا امام نے کہا اب تم قریب آؤ ذرا گریبان کھولو گریبان کھولا تو معلوم ہے اوپر وہ پھٹا پرانا لباس پہنے اندر بڑا قیمتی اور بہت ہی سرپرست لباس پہنے ہوئے تھا کہیں کیا ہے یہ تم نے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے لباس پہن رکھا ہے اس سامنے سے ایک پھٹا پرانا لباس پہن رکھا ہے دھوکہ دینے کے لیے اور اندر اتنا قیمتی لباس اپنے نفس کو تسلی دینے کے لیے ایک صلوات بھیج دے محمد والے کو پیغمبر کا لباس سفید ہوتا تھا اکثر پاک ہوتا تھا صاف ہوتا تھا خوشبو کو پسند کرتے تھے پیغمبر خود بھی خوشبو کو پسند کرتے تھے دوسروں کے لیے بھی پیغمبر خوشبو کو پسند کرتے تھے پیغمبر کہ وہ جنگ میں اور صلح میں جو اخلاق تھا پیغمبر کا وہ بھی ایک مثالی کردار مثالی اخلاق جنگ میں پیغمبر کا اخلاق ہوتا تھا وہ یہ ہوتا تھا کہ اگر پیغمبر کی کے لشکر نے کسی کو اسیر کیا ہے تو پیغمبر اس قیدی کے ہاتھ کھلوا دیتے تھے اور اس کو وہی کھانا دیتے تھے کہ لوگ کھاتے تھے لوگ اصحاب میں نوش کرتے تھے جو ان کا لشکر نوش کرتا تھا وہی کھانا قیدی کو پیش کیا جاتا پیغمبر کی مرتبہ فرمایا کرتے تھے اگر کوئی فرار کر رہا ہے تو اس کا پیچھا نہ کرو اگر کوئی اگر تمہاری پناہ میں آ رہا ہے کوئی تو اس کو اذیت نہ دو پناہ لے لو اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم قبول کرتے ہیں یا ٹھیک ہے ہم جنگ سے رسوادار ہوتے ہیں اب خامخواہ اس کو پر حملہ نہ کرو پیغمبر کا جو جنگ کے سلسلے میں جو اخلاق تھا یہ بھی اخلاق نہ جانے کتنے لوگ لشکر مخالف کے پیغمبر کا اخلاق اور کردار دیکھ کے پیغمبر کے لشکر میں آ جاتے ہیں مسلمان ہو جاتے تھے پیغمبر جب کوئی جنگ ہوتی تھی تو ہر جنگ کو ناقع صاحب سے جو قول نقل ہے کہ جنگ کے موقعوں کے اوپر ہم لوگ ان کو پیغمبر کے صاحب اور پیغمبر کے جو لوگ ہوتے تھے کہتے تھے ہم لوگ کو پیغمبر کی پناہ لیا کرتے تھے جب جنگ شروع ہوتی تھی تو پیغمبر کی پناہ کرتے اور پیغمبر دشمن کے لشکر سے سب سے قریب ہوتے تھے لیکن کہیں بھی پیغمبر کا ڈر نہیں ہوتا تھا پیغمبر کا خوف نہیں ہوتا تھا پیغمبر کا احساس نہیں ہوتا تھا پیغمبر کی پیشانی میں کبھی پسینہ اور بل نہیں آتا تھا کہ لشکر سے اتنا قریب اور یہ خود جنگی آداب میں سے بھی ہے کہ جو لشکر کا سردار ہے جو لشکر کا امیر ہے جو لشکر کو فرمان دینے والا ہے وہ سب سے مقدر ہو وہ سب سے آگے ہو وہ لشکر دشمن کے لشکر سے سب سے قریب ہو تاکہ یہ جو لشکر کے افراد ہیں ان کو حوصلہ ملے یہ جو ہمارا جو فرماندار ہے ہمارا تمہیں جو حکم دینے والا ہے یہ خالی ہم ہی کو آگے نہیں کر رہا ہے بلکہ دیکھو خود سب سے آگے بڑھا رہا ہے سب خود دشمن کے سب سے قریب ہے لہذا پیغمبر جب جنگ کو ہوتی تھی لشکر کو آتا تھا قریب تو پیغمبر دشمن سے سب سے قریب پیغمبر ہوتے تھے جیسا کہ خود جنگ خندق کے جب امر آیا ہے تو اس نے
उस नजर से बोल रहा है, मोहम्मद तुम खैमे में बैठे हो, भेजो ना किसी को, कोई आए हमारे मुकाबले को। और जहां जंग के मैदान में पैगंबर का यह खिलाफ था कि लोग पैगंबर का खिलाफ देख के पैगंबर के हो जाते थे, वही सुलह की अमल में पैगंबर कहते थे जंग की इब्तिदा अपनी तरफ से न करो, जंग की शुरुआत अपनी तरफ से न करो, अगर तो पैगंबर खुद अल्लाह ताला की तरफ से आपको ये अख्तियार हासिल था, आप मालिक हैं, आप साहिब शरीयत हैं, आपको ये अख्तियार था कि आप हुक्म दें कि जंग की शुरुआत आपकी तरफ से हो, लेकिन पैगंबर ने कभी भी किसी भी मौके के ऊपर जंग की शुरुआत अपनी तरफ से नहीं की और मना भी करते थे कि देखो जंग की शुरुआत अपनी तरफ से नहीं। और यही तरीका पैगंबर के बाद पैगंबर के जानशीनों में भी अमल होगी कि हैं हसन के यहाँ बाकी तमाम अलमात में देखा गया कि जंग की शुरुआत अपनी तरफ से, और जहां ये था कि जंग की शुरुआत अपनी तरफ से ना हो, सुलह के मैदान में पैगंबर फरमाते थे कि दुश्मन की तरफ से सुलह की पेशकश हो तो उसे कबूल कर लो, अगर मुखालिफ की तरफ से सुलह की पेशकश हो तो उसे कबूल कर लो। और इसी बुनियाद पर पैगंबर ने जितनी जंगें लड़ी उन जंगों की खबर दे दीजिए कि पैगंबर ने कोई एक भी जंग इब्तदाई जंग नहीं लड़ी थी जहाँ पैगंबर की तरफ से शुरुआत हुई हो, बल्कि सारी जंगें पैगंबर ने दिफाई लड़ी है, डिफेंस में लड़ी है, बचाव में लड़ी है, जहाँ जंगों में पैगंबर का यह अल्लाह को किरदार रहा है सुलह के मैदान पे, जैसा कि पैगंबर ने फरमाया अगर दुश्मन की तरफ सुलह की पेशकश है उसे कबूल कर लो, अमीर मोमिनीन ने भी करेगा तो एक बार फरमाया कि अगर दुश्मन की तरफ सुलह की पेशकश हो उसे कबूल कर लो। और इसी बुनियाद पर जब पैगंबर अपनी मर्तबत मक्के के इरादे से निकले हैं मदीने से और हुदैबिया के मौके के ऊपर कुफार मुशरिकीन मक्का यहाँ पर असर हो गई, सुलह की पेशकश अब तक सामने सुलह की पेशकश ही बनी हुई है कि हमारी सुलह करने की शर्तें क्या होंगी, ये आप जो चाहे शर्तें रखा जाए, आप अपनी शर्तें बताइए हम अपनी शर्तें बताएं, पहले नंबर ने अपनी शर्तें रखी उन्होंने अपनी शर्तें रखी तो काबिल कबूल शर्तें थी, उन काबिल कबूल शर्तों के ऊपर उम्र बन गई दोनों तरफ, सुलनामा ही पारा कर दिया, कहते हैं सुलनामा ही पारा कर दिया और उसे टुकड़े टुकड़े
अगर उसने सुर की खिलाफवर्जी की है उस सुरनामे को पढ़ा तो हम ये काम नहीं कर सकते। हम जानशीन रसूल हैं, हम वारिस पैगंबर हैं, हम जानशीन रसूल हैं, हम वारिस पैगंबर हैं। हम ये काम नहीं कर सकते हैं कि जो वादा किसी से किया हो, जो पैमान किसी से बांधा हो, जो शर्त किसी से रखी हो, हम उसे अपनी तरफ से तोड़े। मुखालिफ के मुकाबले भले ही वो शर्त तोड़ दी हो, लेकिन हम उन शर्तों की खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे। इसलिए कि वारिस कुरान, और यही वजह है कि इमाम हुसैन ने 10 साल इमाम हसन की शहादत के बाद सब्र किया। और जब हाकिम शाम का इंतकाल हुआ और यजीद तख्त नशीन हुआ तो इमाम ने कायम किया। और यही तो पैगंबर के अखलाक की बात हो रही है। और मैं अक्सर आपके पर कहा करता हूँ कि हकीकत में हम तो पैगंबर के जानशीनों के सिलसिले में भी यही अकीदा रखते हैं और यही मानते हैं कि जो पैगंबर का अखलाक होगा वही जानशीन पैगंबर का अखलाक होगा, जो पैगंबर का किरदार होगा वही जानशीन पैगंबर का किरदार होगा, जो पैगंबर का अंदाज होगा वही जानशीन पैगंबर का अंदाज होगा। तो अगर आपको देखना है चाहे कोई मोमिन की जिंदगी में आते दीजिए, चाहे इमाम हसन की हयात में देख लीजिए, चाहे इमाम हुसैन की जान में आता पता नहीं। मैंने जंग और सुल्ह दोनों के नमूने आपकी खिदमत में पेश किए पैगंबर के। आइए अगर सुल्ह का नमूना देखना है इमाम हसन का दे दीजिए, तो किरदार और जो अखलाक इमाम हसन ने इस सुल्ह के मौके के ऊपर पेश किया। अगर जंग के ऊपर जो चंगी आदाब और अखलाक होते देखना है, आइए इमाम हुसैन को देख लीजिए। मुकाबले से सब कुछ वादा खिलाफी भी हुई है, अहद को भी तोड़ा गया है, पानी भी बंद किया गया है, लेकिन इसके बावजूद इमाम ने अपनी तरफ से यहां तक कि आखिर तक शब-ए-आशूर जंग की शुरुआत हो गई, लेकिन फिर भी इमाम ने अपनी तरफ से जंग शुरू नहीं की। आवाज भैया अब्बास ने शब्द मुगलत लेना और जनाब अब्बास गए और एक रात की मुगलत लेना है और ये पूरी रात इसे शब-ए-आशूर कहा जाता है। इमाम ने और आपके असार और असार ने और आपके हरम ने दुआ में मुनाजात में राजुमिया से परवरदिगार गुजारे। और जब सफेद ये सहर नमदार हुआ और गुलदस्ते अजान पर आकर जनाब अली अकबर की आवाज पूछी, इस आवाज पर पूछना तो इस करबला के मैदान में सफाई लगी, नमाज तमाम हुई और दुश्मन की तरफ से पहला तीर चला और इस तीर के चलते ही जंग की शुरुआत हो गई। इमाम एक एक सहाबी को मैदान में भेजने लगे, यहाँ तक के इमाम के एक एक सहाबी मैदान में जाने लगे और इमाम लाशों पर लाशें उठाने लगे, लाशों पर लाशें उठाने लगे। करबला के मैदान में, करबला की तारीख है, कशीम तारीख है, करबला के मैदान में जहाँ इमाम के असहाब हैं, अंसार हैं, औलाद हैं, वहीं करबला में गुलामों की भी एक तारीख है। कई गुलाम हैं इन शुहदाए करबला में कि जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया है। इन्हीं तमाम इन्हीं गुलामों में एक गुलाम जिनका नाम था जौन, रंग सियाह था, इमाम खिदमत में बार बार आप इजाजत मांग रहे थे, इजाजत नहीं मिल रही थी, जब इजाजत नहीं मिली अजीब सा चूल्हा जौन ने कह दिया, आका क्या इस वजह से हमें इजाजत नहीं दे रहे कि हमारा रंग सियाह है, क्या इस वजह से हमें इजाजत नहीं दे रहे कि मेरे पसीने में वो आती है। इमाम ने जौन को सीने से लगा लिया, जौन तुमने कैसे तसव्वुर कर लिया, आजादारों जिस वक्त जौन को रवाना किया है तो इमाम ने दुआ दी थी, अल्लाह जौन के खून में खुशबू पैदा करे। और जिस वक्त जौन रवाना हुए हैं आजादारों जंग करते करते वो मौका भी आया कि जब जौन घोड़े से जमीन के ऊपर आए, आवाज दिया बाप, गुलाम ने अपने को कुर्बान कर दिया। इमाम जौन के सराहने पहुंचे, जौन के सर को अपने सालों के ऊपर रखा, इमाम के सालों के ऊपर जौन कदम निकल गया, आजादार इमाम ने जौन के जनाजे को उठाया। जब 12 मुहर्रम को हमारे चौथे इमाम का एजाज कर रहा है मोहल्ला तशरीफ लाए गए और बनी असद बताते जाते थे आपका एक लाशा उधर भी है, आपका एक मैयत उधर भी है, और इमाम कहते थे हाँ हाँ वो मेरे बाप।
बाबा का फला सहाबी है, वो फला सहाबी है, वो फला की मैयत है, वो फला का जनाजा है, इसी में एक मतलब कहते हैं आता उस तरफ भी एक जनाजा पड़ा हुआ है कि जिससे ऐसी खुशबू आ रही है कि जिससे पूरा मैदान है करबला महका हुआ है। एक मरतबा मैं चौथे इमाम ने फरमाया तुमने सच कहा, ये मेरे बाबा का गुलाम जॉन, इसे शिकायत थी कि मेरे खून में मेरे पसीने में बू आती है, मेरा रंग सियाह है, मेरे बाबा ने दुआ दी थी है जॉन अल्लाह तुम्हारी शहादत के बाद तुम्हारे जिस्म में और तुम्हारे खून में खुशबू करता है, ये मेरे बाबा की दुआ पर से हम सब की तमाम दीनी और दुनियावी हाजतों